हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्कोरिल LS ड्रॉप के बारे में। साथ ही इसी वीडियो में जानेंगे इसके यूज, डोज और साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स, वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखना। साथ ही चैनल पर नए हैं तो चैनल को एक सब्सक्राइब जरूर कर दें। साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें ताकि आने वाले नए नए मेडिसिन की जानकारी सबसे पहले आपके चैनल पर जरूर पहुँचे। तो फ्रेंड्स, ये ग्लेनमार्क फार्मा कंपनी द्वारा बनाया जाता है, जिसकी प्राइस 62 रुपये है। ये 15 ml की एक बोतल में आता है, जो बच्चों में प्रयोग होने वाली ड्रॉप है। दोस्तों, सबसे पहले जान लेते हैं इसके कंटेंट्स की, किसमें क्या मिलाया गया है इस ड्रॉप में। तो इसमें लीवोसल्बूटामॉल सल्फेट और अम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड और गियोफेंसिन ओरल ड्रॉप मिलाया गया है। दोस्तों, ये बच्चों में प्रयोग होने बहुत बेहतरीन ड्रॉप है। इसे खांसी के इलाज के लिए इसका यूज़ किया जाता है। बात करें इसके यूजेस की, किन समस्याओं में इसका यूज़ किया जाता है, तो अगर खांसी की समस्या है या सांस लेने में तकलीफ़ हो रही है या फेफड़े में कफ जम गया है जिसकी वजह से सांस लेने में दिक्कत हो रही है, या कभी कभी कफ जमने की वजह से गले में खराश हो जाता है और दर्द होता है, तो इन समस्याओं में इसका यूज़ किया जाता है। या बहुत ज़्यादा जुकाम हो गया है, खांसी की समस्या है बच्चों को, तो इस ड्रॉप का यूज़ डॉक्टर लेने की सलाह देते हैं। दोस्तों, इसका यूज़ खांसी या सांस लेने में तकलीफ़ है तो समस्या को यूज़ किया जाता है। ये कफ को पतला कर देता है दोस्तों, और वायु मार्ग से आपको हवा लेने में आसानी होती है। दोस्तों, इसका यूज़ बलगम वाली खांसी और सूखी खांसी दोनों में यूज़ किया जाता है। ये बच्चों पर प्रयोग होने बहुत अच्छी सिरप है। बात करें इसके डोजेस की, दोस्तों, इसे बच्चे के वज़न और आयु देख कर डॉक्टर इसे लेने की सलाह देते हैं, इसलिए इसे डॉक्टर की सलाह पर ही इसके डोजेस के बारे में जान सकेंगे डॉक्टर से। दोस्तों, बात करें इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट की, तो वह होती है मतली या उल्टी, चक्कर आ सकते हैं, सिर में दर्द हो सकता है, या और भी समस्या कुछ दिखे तो इसका यूज तुरंत बंद कर दें और अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह लें। दोस्तों, कोई मेडिसिन लेने से पहले अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह एक बार ज़रूर लें। बिना डॉक्टर की सलाह से आप कोई मेडिसिन का यूज ना करें। अगर करते हैं तो आपको कुछ साइड इफ़ेक्ट हो जाते हैं, इसलिए दोस्तों, बिना डॉक्टर की सलाह से आप कोई मेडिसिन का यूज ना करें। दोस्तों, ये बहुत ही अच्छी सस्ती ड्रॉप है बच्चों में प्रयोग होने वाली, जो कि मुख्यतः खांसी के इलाज में इसका यूज किया जाता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को एक सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर दें, जिससे आने वाली नई नई मेडिसिन की जानकारी सबसे पहले आपको चैनल पर ज़रूर पहुँचे। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।